नमस्कार दोस्तों, आज हम रिव्यू करेंगे एलेक्स कफ सिरप के बारे में। दोस्तों ये एक ड्राई कफ सिरप है। अगर आपको सूखी खांसी का शिकायत है उस केस में ये एलेक्स कफ सिरप बेस्ट कफ सिरप माना गया है, लेकिन इस कफ सिरप का यूज आप डॉक्टर के सलाह से ही करें। दोस्तों ये आपके ड्राई कफ को रिलीफ करता है, साथ ही अगर आपका नाक बंद हो गया है उस केस को भी ये सही करता है। इसके साथ ही ये एक एंटी एलर्जिक मेडिकेशन भी है। अगर आपको बहती नाक या फिर जुकाम जैसा कंडीशन है ड्राई कफ के साथ, उस केस को भी ये ठीक करता है। तो कुल मिला के ये एक कफ सिरप ड्राई कफ विथ एलर्जिक कंडीशन को ट्रीट करता है। दोस्तों अब हम देखेंगे इसके कंपोजिशन के बारे में। तो इसमें डेक्स्ट्रोमिथोर्पान, हाइड्रोब्रोमाइड, फिनाइलएफ्रीन हाइड्रोक्लोराइड, क्लोरफेनरामीन मैलिएट सिरप मिलाया गया है। तो दोस्तों अब हम इसके कंपोजिशन को और इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन को डिटेल से देखें तो ये एलेक्स सिरप जिसमें फिनाइलएफ्रीन 5 mg पर 5 ml पे मिलाया गया है, जो कि एक डीकंजेस्टेंट का काम करता है। ये स्मॉल ब्लड वेसल्स, ये रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के स्मॉल ब्लड वेसल्स को नैरो करता है, जिससे कि कंजेशन और स्टफिनेस जो नोज़ में हो गया है ड्राई कफ के कारण, उसको आराम मिलता है। इसके साथ ही इसमें मिलाया गया है क्लोरफेनरामीन 2 mg पर 5 ml, जो कि एक एंटी एलर्जिक मेडिकेशन है। वो आपके एलर्जी सिम्टम जो हो गया है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में उसको कम करता है, जैसे कि रनी नोज़, वाटरी आइज और स्नीजिंग, बार बार छींक आना, इन सब चीज़ों को ये कम करता है। और तीसरा जो इसमें मेन इम्पोर्टेंट है वो है डेक्स्ट्रोमिथोर्पान, जो कि 10 mg पर 5 ml में मिलाया गया है, जो कि एक कफ सप्रेसेंट है। तो दोस्तों ये क्या करता है, ये आपके ब्रेन में कफ रिड्यूस करता है, कफ रिड्यूसिंग सेंटर पे जाके एक्ट करके वहाँ कफ रिड्यूस करता है। तो दोस्तों इसके कंपोजिशन को आप एक बार फिर से देख लें। इसमें है डेक्स्ट्रोमिथोर्पान, फिनाइलएफ्रीन एंड क्लोरफेनरामीन मैलिएट। हम इसके प्राइस को देखें तो 129 रुपीज़ रखा गया है। ये एक शेड्यूल जी प्रिस्क्रिप्शन ड्रग है। तो दोस्तों आप इसका इस्तेमाल डॉक्टर के सलाह से ही करें। और इसके जो मैन्युफैक्चर्ड कंपनी है वो है ग्लेनमार्क। तो इसके कुछ हम साइड इफ़ेक्ट भी देखें तो इसके जो साइड इफ़ेक्ट है वो है फील ड्रॉसी, मीन्स इसको पीने के बाद आपको नींद आ सकती है। इसके साथ ही हेडेक और नौसिया जैसे सिम्टम भी देखे गए हैं। थैंक यू दोस्तों, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।